मतलब छोटा और मैं चैनल पे लिया नहीं देखो भाई कई खूबसूरत छोटा लिया जाएगा। मोटरसाइकिल की मॉडिफिकेशन करानी है, के कराना सर्विस महंगी है, मोटरसाइकिल सर्विस करा के लिया है भाई। मोटरसाइकिल बना नहीं करनी। ठीक है ठीक है ठीक है, दबना चाहिए बस। कलायत शहर में आ चुके हैं। ये हमारी कलायत सिटी है भाई, कलायत शहर में अब फिर हम पहुँच गए कलायत वर्कशॉप है। हमारा मिस्त्री लगे हुए हैं, छोटा ही मोटरसाइकिल खड़ी है भाई गड्डी है। कोली कोली धमदा दिया भाई, तेल है जमन पूरी बोतल गैर रखी थी भाई, छोटे दिन तो इसमें है नहीं। देखो वापिस तेल को कैसे डालते हैं, ये देखो जे एक टुक्का खिंड गया नहीं रोल हो जाएगा। वो खिंडा दिया भाई, कर दिया मैं ऐसे दिया भाई, या जहाज का सर्विस का माल पानी खिंडा दिया भाई। चलो कोई नहीं, सर्विस करी है छोड़ देंगे। छोटे बोतल क्या बात है, चाकी मंगा लिए, गंडासा मंगा लिए, कहते यहाँ पे कराएंगे भाई एक गंडासे की सर्विस चेक करा जाम हो रहा। एक चाचा देखिए यह चीज ले रहे हो ना जी ना कुछ ज्यादा ये इंजन देखिए भाई पूरे खुले पड़े, देखिए नू बंद इंजन, ये देखो अरे नू काला पीला होना पड़ा, देख फिर जाएगा पानी पीला पीने भी। लबा सर्विस कराएगा चल पड़े आप घर आ नहीं वो छेड़ दी छोटा सर्विस अपनी गाड़ी करीब चल घर आ नहीं। चल भाई घर आ नहीं है पकड़ लिया है दो बार फर्क पड़ गया भाई इंजन गर्म नहीं हुआ भाई। तो भाई हाँ इसमें कम है छोटे भाई, उसमें ज़्यादा मेरा वाला मैं नहीं। लो भाई बाबा दवाई की दुकान पे गए, पूरा भाई पे दवाई ले आएंगे और ये अपना छोटा खड़िया भाई दवाई दुई लेके फिर चलेंगे घर आ नहीं भाई। खाली जाने दे फूक धंधा में लबा टोकन टाकन ले लिया बस। छोटा ने भी देखो 50 रुपया का वो भी बेटे हाथ फूक दिया भी धन है। बर्गर तो नहीं खादा ये कपिल मुनि महाराज जी हैं जूमिंग होनी मैं गोलगप्पे वाला तो यार गोलगप्पे खाओगे तो बस। गंजा की दुकान है रिया सोनू की, मैं नहीं खादा कुछ चल तेरा भाई माम तो पुट्ठे मुड़ के जा लिए।